मैं इस तरह कहता हूं कि मैं तुझे अपने कविताओं में, गीतों में, गजलों में लिखता हूं। मैं तुझे अपने कविताओं में, गीतों में, गजलों में लिखता हूं और तुम मुझसे कहती हो कि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता, और तुम मुझसे कहती हो कि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता। दूसरा मुक्तक है, तुम गई तो मेरे साथ मेरा दिल चला गया। तुम गई तो मेरे साथ मेरा दिल चला गया। जाती हो तो ठीक से जाना नहीं आता। इसी में है कि तुम गई तो मेरे साथ तेरा दिल चला गया। गुजारिश है कि मेरे दिल को मेरे पास रहने दो। गुजारिश है कि मेरे दिल को मेरे पास रहने दो। और अगला मुक्तक है कि तुम अपने आंखों की नमी, तुम अपने आंखों की नमी और मुस्कुराहटें मेरे पास छोड़ जाते हो। तुम अपने आंखों की नमी और मुस्कुराहटें मेरे पास छोड़ जाती हो। जाती हो तो ठीक से जाना नहीं आता। जाती हो तो ठीक से जाना नहीं आता। जितना हमको समय आप देंगे उतना ही मैं बोलूंगा, तुरंत रुक जाऊंगा। अभी तो शुरू किया। तुम्हारा प्रेम टूटते तारों सा है। तुम्हारा प्रेम टूटते तारों सा है। तमाम कोशिशों के बाद तुमको पाने में असफल हो जाता हूँ। तुम्हारा प्रेम टूटते तारों सा है। तमाम कोशिशों के बाद तुमको पाने में असफल हो जाता हूँ। तुम्हारी मिठास, शुगर का पेशेंट हूँ, तुम्हारी मिठास मेरे लहू में, तुम्हारी मिठास मेरे धमनियों में लहू बनकर बहता है। तुम्हारी मिठास बहुत शुगर खिलाती है। तुम्हारी मिठास मेरे धमनियों में लहू बनकर बहता है। और तुम कहती हो कि तुम्हें छोड़ दूं मैं, और तुम कहती हो कि तुम्हें छोड़ दूं मैं। तुमको सुनने और देखने में, बीच बीच में ताली बजा दीजिए, हम लोग का हौसला बढ़ता है। तुमको सुनने और तुमको देखने में रात बीत गई। तुमको सुनने और तुमको देखने में रात बीत गई। जितनी बार सुना और जितनी बार देखा निखरता गया तुम्हारा रूप। जितनी बार सुना और जितनी बार देखा निखरता गया तुम्हारा रूप और शब्द के अर्थ बदलते गए। जितनी बार तुझे देखा और जितनी बार तुझे सुना निखरता गया तुम्हारा रूप और शब्द के अर्थ बदलते गए। तुम मेरे लिए सिर्फ एक लड़की या स्त्री नहीं हो। तुम मेरे लिए सिर्फ एक लड़की या स्त्री नहीं हो। तुम पवित्र गंगा की तट हो। तुम पवित्र गंगा की तट हो जहां मैं अपनी चेतना का विस्तार करता हूँ। तुम पवित्र गंगा की तट हो जहां मैं अपनी चेतना का विस्तार करता हूँ। और अगली कविता है, आपका ताली चाहूंगा। हमको विष्णुदेव भैया ने पहली बार मंच पर उतारा है और इनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि मैं केवल लिखता था, पढ़ता नहीं था, पढ़ूंगा। तुम्हारी लत तुम्हारे इश्क से भी गहरा है। तुम्हारी लत तुम्हारे इश्क से भी गहरा है। बहुत कुछ का बहुत अनकहा छोड़ जाती है। तुम्हारी लत तुम्हारे इश्क से भी गहरा है और बहुत कुछ का बहुत अनकहा छोड़ जाती हो। बहाने कुछ भी हो, बहाने कुछ भी हो, याद तो किया तुमने। बहाने कुछ भी हो, देखते रहिएगा, याद तो किया तुमने। इन्हीं आदतों से तुम देवत्व रूप धर लेती हो। बहाने कुछ भी हो, याद तो किया तुमने, और इन्हीं आदतों से तुम देवत्व रूप धर लेती हो। तुम मुझे अपने प्रेम से निर्वासित मत करो। अगला मुक्तक है, तुम मुझे अपने प्रेम से निर्वासित मत करो। तुम्हारे निर्वासन में मेरा प्रेम और गहरा हो जाता है।
तुम अपने प्रेम से मुझको निर्वासित मत करो। तुम्हारे निर्वासन में मेरा प्रेम और भी गहरा हो जाता है। मैं तुझे अपने दिल की किताब, अगला मुक्तक है, मैं तुझे अपने दिल की किताब पर इतने छोटे फॉन्ट में रचना चाहता हूँ कि मेरे सिवा कोई और न पढ़ सके तुझको। मैं तुझे अपने दिल की किताब पर इतने छोटे फॉन्ट में रचना चाहता हूँ कि मेरे सिवा कोई और न पढ़ सके तुझे। मैं तुम्हारे चेहरे से, तुम्हारे रंग से, तुम्हारे बालों से मोहब्बत नहीं करता। मैं तुम्हारे चेहरे से, तुम्हारे रंग से, तुम्हारे बालों से मोहब्बत नहीं करता। कोई वजह भी नहीं है मोहब्बत करने की, लेकिन फिर भी मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मैं तुम्हारे चेहरे से, तुम्हारे बालों से, तुम्हारे रंग से मोहब्बत नहीं करता। कोई वजह भी नहीं है मोहब्बत करने की, फिर भी मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। और अगला मुक्तक है, बस इतना ही एहसास काफी है, बस इतना ही एहसास काफी है कि तुम समझती हो कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। बस इतना ही एहसास काफी है कि तुम समझती हो कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। और आगे है, तुम्हारी याद अपनी चादर में, तुम्हारी याद अपनी चादर में इस तरह समेटा, तुम्हारी याद अपनी चादर में इस तरह समेटा हूँ कि जब भी जी में आता है तुझे उड़ता बिछाता हूँ। तुम्हारी याद अपनी चादर में इस तरह समेटा हूँ कि जब भी जी में आता है तुझे ओढ़ता बिछाता हूँ। और आगे है, मुझे तुमको एक किताब की तरह लिखना है, मुझे तुमको एक किताब की तरह लिखना है, मेरे गैर मौजूदगी में भी, ताकि कोई पढ़ सके तुझे। मुझे तुम्हें एक किताब की तरह लिखना है ताकि मेरी गैर मौजूदगी में भी तुझे पढ़ सके कोई। और आगे है, एक कविता है, भैया से अनुरोध किया था कि शीर्षक है स्त्री। जब कोई स्त्री करती है प्रेम तो वह केवल प्रेम नहीं करती। जब कोई स्त्री करती है प्रेम तो वह केवल प्रेम नहीं करती है, वह प्रेम के बहाने टटोलती है पुरुष का संपूर्ण व्यक्तित्व। वह प्रेम के बहाने टटोलती है पुरुष का संपूर्ण व्यक्तित्व। ठीक उसी तरह जैसे कोई मिट्टी के बर्तन का खरीदार अंगुलियों से ठोककर सुनता है टन टन की आवाज। जब कोई स्त्री प्रेम करती है तो टटोलती है संपूर्ण पुरुष का व्यक्तित्व। जब कोई स्त्री किसी पुरुष से जुड़ती है तो अकेले नहीं जुड़ती। जब कोई स्त्री किसी पुरुष से जुड़ती है तो अकेले नहीं जुड़ती है, जुड़ती है उसकी उम्मीदें, माता पिता, भाई बहन, दोस्त, प्रेमी, आस पड़ोस, गली मोहल्ला। जब कोई पुरुष से कोई स्त्री करती है प्यार तो वह अपने भीतर की दुनिया का करती है विस्तार, उसके भीतर उमड़ता है बादल। जब कोई स्त्री किसी पुरुष से करती है प्यार तो अपने भीतर की दुनिया का करती है विस्तार, उसके भीतर उमड़ता है बादल, उसके भीतर बिन वसंत के आता है वसंत, उसके भीतर बिन वसंत के आता है वसंत। जब कोई स्त्री किसी पुरुष से करती है प्रेम, हवा बन जाती है। जब कोई स्त्री किसी पुरुष से करती है प्रेम, हवा बन जाती है, अपने साथ उड़ा ले जाती है फूलों से गंध, अपने साथ उड़ा ले जाती है फूलों से गंध और पसार देती है अपने प्रेमी के सीने पर। अपने साथ उड़ा ले जाती है फूलों से गंध और पसार देती है अपने प्रेमी के सीने पर। जब कोई स्त्री करती है प्रेम, वह ज्यादा अल्हड़ बन जाती है और चाहे उम्र कोई भी हो वह बच्ची बन जाती है। जब कोई स्त्री करती है प्रेम तो वह ज्यादा अल्हड़ बन जाती है और चाहे उम्र कोई भी हो वह बच्ची बन जाती है। जब कोई स्त्री करती है प्रेम, करती है प्रेम तो मिट जाती है उसकी थकन, टूट जाती है जीवन की निरस्ता, रस का सोता बाढ़ बन जाता है और वह बिना नाव के बहती जाती है। रस का सोता बाढ़ बन जाता है और बिना नाव की बहती जाती है। ढलते उम्र में भी स्त्री करती है प्रेम, अपने खिचड़ी बालों के साथ कुछ ज्यादा सजते हुए, अपनी संपूर्ण मर्यादाओं के साथ चलते चलते पकड़ लेती है अपने प्रेमी का हाथ और रख देती है उसके कांधे पर और चिर स्मृतियों में खो जाती है। धन्यवाद। बहुत सुंदर।